कैसे परेशान है? यार मेरी बीवी खो गई। यार मेरी बीवी भी खो गई, मैं भी ढूंढ रहा हूँ। तेरी बीवी कैसी दिखती है? बहुत खूबसूरत है। और तेरी कैसी है? मेरी जाए भाड़ में, चल तेरी ढूंढते हैं। दुनिया में औरतें ज़्यादा और मर्द कम है, और औरतें मरती भी कम है। पूछो क्यों? मेकअप। सारा दिन मेकअप करके घूमती हैं। रात को मुंह धो के सो गई, मौत का फरिश्ता आया, देखा अरे ये तो कोई और है, बच गई। एक बात सोच लिया आमिर मैंने, क्या? अपनी बीवी से दहेज ना लूंगा अब। बिल्कुल सही सोचा है यार तूने। मैं भी नहीं लूंगा अपनी बीवी से दहेज, उसके बाप से लूंगा। भाई मुझे कंप्लेंट करनी है। भाई किसकी? भाई हम लड़कों के साथ कितना भेदभाव हो रहा है यार इस जो समाज भाई में। भेदभाव तो बहुत है हमारे साथ, लेकिन हुआ क्या मुझे बता, पहले बता मुझे बता। भाई जब लड़कियों को प्यार होता है तो उसके घर वाले कहते हैं हाँ भाई कौन है वो गधा, और जब लड़कों को प्यार होता है तो भी हमारे घर वाले कहते हैं अबे गधे किस लड़की से प्यार कर लिया। तो मतलब हम गधे हैं क्या? यार कितनी गलत बात है। हम गधे हैं क्या? बताओ आप गधे हैं क्या? हम गधे? तू तो है। अरे हमको सुनने में आया कि तू सिगरेट पीता है। नहीं तो मत, हम कहाँ पियेंगे भैया। भैया हम नहीं पीते भैया। बाबू ठीक है, डरो मत, ये सब गलत काम है, ये सब नहीं करना चाहिए। भैया हम आज तक छुए तक नहीं है भैया, क्या बोल दिया आपको? अच्छा लो 10 रुपया, अब मेरे लिए गोल्ड फ्लेयर लेके आओ। अच्छा भैया 2 रुपया और दीजिए, 12 रुपया का मिलता है। चल बे 10 रुपए की चिप्स लेके आ तेरे पास से। चल जाना, नौकर हूँ क्या मैं तेरा? फ्री के आते क्या पैसे? क्या यार? क्या कह रहा है? कौन सा लाऊं? बेटे गंदे लोग क्या करते हैं? गाली बकते हैं। कैसे बकते हैं बताना जरा। मैं नहीं बताऊंगा। क्यों नहीं बताओगे? मैं गंदा हो जाऊंगा। अच्छा गाली बकने से गंदे हो जाते हैं? शौक और शानापंती वाली बातें हमें नहीं जमती, और फर्क सिर्फ इतना है कि जिनकी सबसे बनती है हमारी उन्हीं से नहीं बनती। यार तेरे बहुत चाहने वाले हैं, तेरे चाहने वालों की लाइन लगी रहती है तेरे घर पे हमेशा। अबे तेरे भाई से मिलने के लिए तरसते हैं लोग। क्यों भाई? 10,000 रुपए तू भी उधार दे, पता लग जाएगा। दानिश तू क्या समझ लिया मैं ऐसी गरीब रहूंगा? एक वक्त आएगा तेरा भाई भी बहुत मालदार होगा। सही कह रही है यार आमिर, तू जा मेहनत कर और लगन से पैसा कमा, हम भी मालदार होंगे एक दिन। यार मेहनत करनी पड़ेगी और क्या। अरे छोड़ चल, हम गरीब ही सही हैं यार। कौन Where is the fort? आप जाइए। इंग्लिश भाई साहब, इंग्लिश ठीक है। ओके यू आर गोइंग हेड अ हेड देन टर्न जिमना हाथ देन हेड अ हेड। कल कहाँ रह गया था तू? बंदी से मिलने गया था। तुझे पता है ना हमें लड़कियों से दूर रहना चाहिए। वैसे उसकी फ्रेंड भी थी, वो तेरे बारे में पूछ रही थी। नंबर दिया तूने मेरा उसको? तुझे पता है हमें लड़कियों से दूर रहना चाहिए। बेटा साहब एक छोटी सी लव स्टोरी सुनाओ। एक लड़का एक लड़की के पीछे हाथ धोकर पड़ा था, तो फिर आगे क्या हुआ? फिर एक दिन वो लड़की ने मुंह धोकर दिखा दिया। भाई अपने दोस्त रमेश की शादी है, उसने हमें शादी में बुलाया नहीं है। बहुत सारे आइटम बने हैं, कोई बात नहीं बुलाए तो बिना बुलाए जाएंगे और पेट भर के खाएंगे। चलो। अरे भाई लेकिन सबसे पहले हम क्या खाएंगे? बिना बुलाए जा रहे हैं, जूते खाएंगे। हे प्रभु, जब 2 साल का था तब दांत दिए, जब 5 साल का हुआ तब बाल दिए, जब 15 साल का हुआ तब दाढ़ी मूछे दी, अब 20 साल का हो गया हूँ, देख लो अपने हिसाब से। मैं उस लड़की से बहुत प्यार करता हूँ, भूल जा उसे। तू भूल जा उसे, अभी तू ये नहीं जानता कि मैं उससे कितना प्यार करता हूँ। मैं उसके लिए जान भी दे सकता हूँ। जान मत दे, 500 रुपए दे दे, मुझे भूल जाऊंगा। अलग कोटा 500 रुपए ना मेरे पास, तेरी हुई बात से 250 दे दे। भाई हाँ क्या हुआ? अपन ने इतने रुपए चोरी तो कर ली, अपन गिनेंगे कैसे? अरे क्यों टेंशन ले रहा यार, कल अखबार में आ जाएगा, अपने आप पता चल जाएगा। सुनो। हेलो कहाँ है? अभी क्या भी यहाँ में? अबे यहाँ रख के बोल ले तो भी आवाज पहुंच जाएगी उसको।